आ जाओ भाई, केटल का स्टॉक आ गया है। पूरा स्टॉक अभी देख लो उतरने लग रहा है। तो देख लो भाई, पूरा स्टॉक लगा हुआ है केटल का, और अभी तो आ ही रहा है, शाम तक और भी आ जाएगा। जो भी क्वालिटी है वो दिखा देती हूँ। तो मैंने आपके सामने ये चाइना पैक कार्टन खोला है। ये देखिए, ये रहेगी अपनी स्कारलेट, टॉप स्कारलेट केटल रहेगी, टॉप मॉडल है। तो फटाफट से आप ऑर्डर कर दीजिए हमें। ये देखो, सीजन में, पूरे सीजन में ख़त्म नहीं होने वाला है माल। ये इसके साथ ट्रे रहेगी, ये केटल रहेगी, पूरा स्टेनलेस स्टील है। तो सीजनल आइटम है, बढ़िया क्वालिटी में रहेगा। चादर भी देखो कितनी मोटी है इसकी। तो क्वालिटी वाला स्टॉक है और पूरे सीजन चलेगा। फटाफट से ऑर्डर कर दीजिए, नीचे दिया गया नंबर है, उस पर डीएम करिए मुझे फटाफट।